الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، قبل اس کے کہ ہم آج کا درس شروع کریں، دو مسئلوں پر آپ کے سامنے ایک ضروری وضاحت رکھنی ہے جو اکثر دیکھنے میں آتے ہیں، جس میں غلطی ہو رہی ہے یا ہوتی ہے. ان میں سے پہلا مسئلہ ہے صف بندی میں کوتاہی، یعنی صف جب بناتے ہیں تو اس صف کے بنانے میں ہونے والی ایک غلطی. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ جب تک آپ سے سامنے والی صف میں، چاہے پہلی صف ہو، دوسری ہو، دسویں ہو، بارہویں ہو، لیکن آپ جب آ رہے ہیں تو آپ سے اگلی صف میں اگر گنجائش ہے تو آپ کے لیے یہ درست نہیں ہے کہ آپ پیچھے کھڑے ہوں. آپ پچھلی صف اسی وقت شروع کر سکتے ہیں جب آپ سے پہلے والی صف مکمل ہو چکی ہو. اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ کناروں کی طرف، حالانکہ مسجد بہت زیادہ کشادہ نہیں، اتنی نہیں کہ آپ کو نظر نہ آئے، آسانی سے آپ کو نظر آتی ہے، تو کناروں کی طرف ایک یا دو لوگوں کی جگہ باقی ہوتی ہے، لوگ پچھلی صف میں صف بنانا شروع کر دیتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور ایک غلطی اور صف بندی میں ایسی ہوتی ہے کہ صف بناتے وقت چھوٹے بچوں کو اگر پیچھے کھڑا رہے ہیں تو طریقہ یہ کہ یا تو کنارے بائیں طرف دو یا تین صف چھوڑ کے کھڑا دیتے ہیں، یا کبھی دائیں طرف دو یا تین صف چھوڑ کر کھڑا دیتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. جہاں صف ختم ہو رہی ہے وہاں پھر بچوں کا حق ہو جاتا ہے. اگر اگلی صف میں بڑے لوگ کھڑے ہو گئے تو ان کے پیچھے والی صف میں بچوں کو درمیان میں کھڑائیں. صف ہمیشہ درمیان سے شروع ہونی چاہیے، یہی صحیح طریقہ ہے. یہ غلط ہوگا کہ آپ بچوں کو لائیں اور لانے کے بعد آپ پیچھے کہیں ان کو کھڑا دیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے مسجد میں، اگر آپ تاخیر سے داخل ہوں تو لوگ دو صف میں کھڑے ہوتے ہیں، بچے بالکل آخری حصے میں ادھر صف بنائے کھڑے ہوتے ہیں. نہیں، وہ بچے جماعت کے ساتھ نماز ان کی ہو رہی ہے تو ان کو جماعت میں شامل ہونا چاہیے. یہ ایک پہلی بات تھی. دوسری بات جس کی طرف توجہ دلانی ضروری ہے وہ یہ کہ ہمارے اور آپ کے ماحول کے اندر ایک بات ہے، کرسیوں پہ نماز پڑھنے کا مزاج بڑھتا جا رہا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ کرسیوں پر نماز جو پڑھتے ہیں تو اس میں بہت سارے ارکان صحیح شکل میں نہیں ہوتے ہیں. قیام آپ کا نہیں ہوتا ہے اگر بیٹھ کر آپ پڑھ رہے ہیں، رکوع آپ کا صحیح نہیں ہوتا ہے، سجدہ آپ کو نہیں ہوتا، آپ کا صحیح سے نہیں ہو پاتا ہے، تشہد، آپ کی نماز کی پوری ہیئت بدل جاتی ہے. تو کرسی وہی آدمی استعمال کرے کہ جس کے پاس کرسی کے علاوہ کوئی حل نہ ہو. جس آدمی کو کرسی کے بغیر کام نہیں چل سکتا، اسی کے لیے کرسی ہے. اب ہمارے سماج میں بہت سارے لوگ ہیں، یقیناً عمر دراز ہیں، ان کو ضرورت پیش آتی ہے، اللہ ذائے خیر دے، وہ محنت کر کے مسجدوں تک آتے ہیں اور مسجد میں کرسیوں پہ بیٹھ کر صحیح لیکن اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، وہ بالکل صحیح ہے، ان کے لیے کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن بعض ہمارے اپنے کچھ ایسے حضرات ہوتے ہیں جن کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ شاید انہوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ کرسی پہ بیٹھنا بزرگی کی علامت ہے. یعنی ایسا لگتا ہے کہ جیسے جو کرسی پہ بیٹھنا بزرگی کی علامت ہے، تو شہر کے اندر پیدل چلنے والے، مسجد سے باہر نماز سے پہلے نماز کے بعد 15-20 منٹ کھڑے ہو کر بات کرنے والے، نماز میں جب آتے تو کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا نا. آپ کی اگر واقعی اتنی مجبوری ہے کہ آپ کھڑے نہیں ہو سکتے، کرسی آپ کے لیے بالکل، شریعت آپ کو طاقت سے زیادہ مکلف نہیں کرتی، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ بقیہ سارے معاملات کے لیے آپ کے پاس طاقت ہو، قوت ہو، لیکن آپ نماز کے لیے آئیں تو آپ کے پیروں میں طاقت نہ رہے. ایسا تو نہیں ہو سکتا. یہ مسئلے کے طور پہ یاد رکھیں. نماز فرض میں، فرض نماز میں آپ کے لیے قیام جو ہے وہ نماز کا رکن ہے. یعنی کوئی آدمی استطاعت رکھتے ہوئے قیام نہ کرے، کھڑے نہ ہو، اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے فرض نماز میں. اور اگر فرض کے علاوہ سنت ہے، تراویح ہے، یا آپ کی وتر کی نماز کا اگر مسئلہ ہے، تو آپ یہ مسئلہ یاد رکھیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بیٹھ کر پڑھنا جائز ہے فرض کے علاوہ دیگر نمازیں، لیکن اگر کوئی آدمی بیٹھ کر پڑھتا ہے تو پھر کھڑے ہو کر پڑھنے کا جتنا ثواب ہے اس کا آدھا ثواب ہی ملتا ہے آپ کو. 10 منٹ کی آپ کے کھڑے ہونے کی مشقت اگر آپ برداشت نہ کر سکے، وہاں بھی آرام طلبی کا مزاج آ جائے، تو سیدھے سیدھے آپ نے اپنی آدھی نماز کا اجر جو ہے چھوڑ دیا. تو امید ہے اسلامی شریعت میں یہ بات یاد رکھیں، جو ضرورت مند ہے ان کے لیے پوری چھوٹ ہے اسلام نے دی،
लेकिन जो लोग जरूरतमंद नहीं होते, जैसे मैंने कुछ मिसालें आपके सामने दी, ऐसे अगर कुर्सियों का इस्तेमाल हो तो ये दुरुस्त नहीं। हमारी गुजारिश है कि आप अपने मुताल्लिकीन को, जो भी हमारे अपने भाई हैं, बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, उनको बताइए। कई मरतबा बहुत सारे नौजवान भी होते हैं, अल्लाह हिफाजत फरमाए, कोई हादिसा, कहीं चोट लगी, खड़े नहीं हो सकते या रुकू नहीं कर सकते, तो आप एक काम करें, क़याम खड़े होकर करें, रुकू और सजदे के लिए कुर्सी पर बैठ जाएं। यानी आपको यह कोशिश करनी चाहिए कि हत्तल मकदूर, जहां तक हो सके आपकी नमाज नमाज की असल शक्ल से करीब तर जो हो सकती है वह करनी चाहिए। अब ऐसा नहीं कि आपने मान लिया कि मैं कुर्सी पर पढ़ूंगा तो कुर्सी पर ही हो जाए, नहीं, आप सजदे के लिए वो शौक रखिए, आप अपने रुकू के लिए अपने दिल में शौक रखिए, तशहुद, इसलिए कि नमाज नबी अलैहिस्सलाम ने जिस हैयत, जिस शक्ल में पढ़ी है, उसी शक्ल में पढ़ना यह ज्यादा बेहतर है। ये दो तंबीहात थी, जरूरी थी, हालांकि हमारा अपना उनवान कुछ और है, लेकिन दर्स के आगाज में इस पर तंबीह करनी जरूरी थी, इसलिए मैंने मुनासिब समझी। हमारा अपना जो उनवान है वो है आदाब जिंदगी। आदाब जिंदगी यानी हमारे और आपकी जिंदगी से मुतालिक इस्लाम ने आदाब क्या सिखाए। तरीका हमारे दर्स का ये होगा कि हम रोजाना शुरू करेंगे आज से, सुबह से जब आदमी सोकर उठता है तो उठने से शुरुआत करेंगे, और दिन भर के जो मुख्तलिफ मसाइल होते हैं, मुआमलात होते हैं, उनसे मुतालिक आदाब हम सुनते जाएंगे। आज चूंकि इब्तिदा उठने से करनी है तो सोने और जागने दोनों के मसाइल एक साथ मिलाकर, हालांकि सोना सबसे आखिर में आएगा, लेकिन सोने और जागने से मुतालिक मसाइल दोनों इकट्ठा करके आपके सामने मैं जिक्र कर देता हूं। सबसे पहला अदब सोने से मुतालिक, पहले हम सोने के सुनेंगे फिर जागने से मुतालिक। सबसे पहला अदब है सोने से मुतालिक वो ये कि आदमी को नफ्स का मुहासबा करना चाहिए हर रात में, हर शाम में, यानी अपने नफ्स का हिसाबो किताब लेना चाहिए। ये बड़ा अहम मामला है। देखिए, हिसाबो किताब अपने नफ्स का आदमी खुद ले, ये जो है साल के 12 महीने में हर दिन हर वक्त होना चाहिए, आदमी अपने आप का हिसाबो किताब करता रहे। लेकिन सोते वक्त खास तौर पर आदमी को एक मरतबा चंद लम्हात के लिए सोच लेना चाहिए कि अब मैं सो रहा हूं तो अल्लाह ताला के पास हो सकता है ये मेरा आखिरी सोना हो। क्यों? कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये बात बयान फरमाई कि अल्लाह यतवफ्फल अनफुस हीन मौतिहा वल्लती लम तमुत फी मनाफिहा। अल्लाह तबारक व तआला क्या करता है, हर रात जब इंसान सोता है तो इंसान की रूह कब्ज की जाती है, हर रात हर इंसान की। फिर अल्लाह ताला ने कहा आगे फयुम्सिकुल्लती कदा अलैहल मौत वयुरसिलुल उखरा, जिसकी मौत का फैसला कर लिया है वो निकाली गई रूह वापस नहीं भेजी जाती, और जिसकी हयात अल्लाह ने बाकी रखी है तो दोबारा उसे हयात दी जाती हर दिन सुबह। इसीलिए शाम में सोते वक्त हम क्या दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहया, अल्लाह ताला तेरे ही नाम से मैं मर भी रहा हूं सुबह में उठूंगा, जिंदा उठूंगा। और सुबह में उठने के बाद ये दुआ पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हमें दोबारा जिंदगी, बादम अमातन्ना, मरने के बाद। हम आम तौर पर नींद को महज आराम समझते हैं, लेकिन एक नजरिया ये भी होना चाहिए, हमारी एक नजर ये भी होनी चाहिए कि नींद, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अन्नौमु अखुल मौत, नींद जो है वह मौत की बहन है, इसका हमको ख्याल रखना चाहिए। तो नफ्स का मुहासबा करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआएं सोते वक्त आई हैं, बहुत सारी दुआएं, उनमें से एक दुआ अल्लाह के नबी की ये भी होती थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्लमतु नफ्सी इलैका वफवज़तु अम्री इलैक। लंबी दुआ है, जो जुमला है उसमें बताना चाह रहा हूं वो ये कि आदमी ये कहता था, कहता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला मैंने अपने नफ्स को, अपनी जान को तेरे हवाले कर दिया। जब यह मामला है सोना, तो फिर हम और आप दो मिनट के लिए रुककर यह सोच लें कि आज मैं सो रहा हूं, मैं अपने नफ्स को अल्लाह के हवाले कर रहा हूं, तो क्या मैं तैयार हूं, क्या मैं तैयार हूं? इसलिए कि बजाहिर हम सो रहे हैं कल सुबह उठने के लिए, लेकिन हकीकत में हम सो रहे हैं, हमारे इख्तियार में दोबारा उठना नहीं है, अल्लाह उठाए तो उठेंगे वरना नहीं। तो कम से कम अल्लाह ने जो हमारे इख्तियार में रखा है वह है नफ्स का मुहासबा कर ले। और बहुत आसान सा काम, मुहासबे का मतलब पूरी लंबी चौड़ी बात नहीं है, आप दिन भर के मामला देख लें, जिंदगी पिछली याद कर लें, गुना ज्यादा है तौबा कर ले, नेकी की तौफीक मिली है शुक्र अदा करें अल्लाह ताला का, फिर सो जाए। तो
पहला अदब जो होना चाहिए वो नफ्स का मुहासबा करना चाहिए। ये पहला अदब हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर होना चाहिए। ये इस्लामी शरीयत के उमूमी आदाब में से एक अदब है। मैंने जैसे कहा मुहासबा नफ्स कभी भी होना चाहिए, लेकिन कम अज कम सोने से पहले चूंकि वक्त अपनी जान को अल्लाह के हवाले करने का है तो इस मौके पर हमारी तवज्जो इस मामले की तरफ होनी चाहिए। पहला अदब है। दूसरा अदब, रात में जल्दी सोना चाहिए, रात में जल्दी सोना चाहिए। मैं आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये बताती हैं कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यनामु अव्वल लैल व यकूमु आखिरहु फयुसल्ली। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के इब्तदाई हिस्से में सोते थे और आखिरी हिस्से में बेदार होते थे और वहां नमाज अल्लाह के नबी पढ़ा करते थे। यह अदब बड़ा अहम है हर हैसियत से। आज आप एक बात याद रखें, सिर्फ इस एक मसले पे अगर हम अमल कर लेंगे हमारी जिंदगी में बड़ा बदलाव आ जाएगा। इतने गुनाह हमारी जिंदगी में होते हैं उनके पीछे एक ही सबब है बहुत सारे गुनाहों के पीछे, वो ताखीर से सोना है। ताखीर से सोने वाला आदमी फजर में नहीं उठता। ताखीर से सोने वाला आदमी उल्टी सीधी जितने सीरियल हैं जितने टीवी चैनल्स हैं सब आदमी की नमाज ईशा के बाद ही शुरू होते हैं। आप जल्दी सो जाएंगे सारे झमेलों से बच जाएंगे। आप जल्दी सो जाएंगे मियां बीवी एक दूसरे का हक बराबर अदा करेंगे, एक दूसरे के लिए वक्त रहेगा उनके पास। आप जल्दी सो जाएंगे तो आज आपको मैं बताऊं कोरोना का दौर है, इम्यूनिटी की सब बात करते हैं, अंदरूनी कुव्वत दिफा जो इंसान के अंदर है उसकी बात करते हैं। आप ये मसला याद रखें, मेडिकल साइंस पे रिसर्च करने वालों ने लिखा है रात के इब्तदाई हिस्से की जो नींद होती है ये अगर आदमी के अंदर ना मिले, इसको ना मिले तो आदमी का इम्यूनिटी पावर जो है खत्म होता जाता, कमजोर होता जाता। अब कोरोना के इतने इलाज करने वाले लोग सुन्नत पे, इस पे भी तो अमल कर ले, इस सुन्नत पे अमल कर ले, आपकी अंदरूनी कुव्वत दिफा किस कदर ज्यादा मजबूत हो जाती है। आप अगर रात में जल्दी सोएंगे तो आपको यह भी मालूम होना चाहिए, यह मेडिकल साइंस की तहकीक है कि असल नींद जो इंसान को चाहिए, इंसान के जिस्म की जो जरूरत है वो रात के इब्तदाई हिस्से की नींद ही है। रात के इब्तदाई हिस्से की नींद ही से असल इंसान के जिस्म की जो जरूरत है वो पूरी होती है। आमतौर पर रात के आखिरी हिस्से की नींद बहुत अच्छी लगती है इंसान को, मजा ज्यादा आता है उस नींद के अंदर। और बहुत सारे लोग जो सुबह के बाद नमाज पढ़कर या बगैर पढ़े जैसे भी सोए रहे तो वो नींद उनको बहुत अच्छी लगती है, लेकिन उसमें कोई फायदा नहीं है, उतना फायदा नहीं है जितना फायदा रात के इब्तदाई हिस्से में सोने में। तो नबी अलैहिस्सलाम का सिखाया हुआ यह अदब है कि हम और आप रात में जल्दी सोने की आदत डालें। नबी अलैहिस्सलाम का तरीका यह था कि नबी अलैहिस्सलाम रात में ईशा से पहले सोने को ना पसंद करते थे और ईशा के बाद लोगों से बातचीत करने जागते रहने को ना पसंद करते थे। आप अपनी जिंदगी में इस एक अदब को ले आइए, कितना बड़ा खैर आएगा, कितनी तब्दीली। आपका पूरा घर अगर इस एक सुन्नत पर अमल कर ले, इस एक अदब को अपना ले, जिंदगी बदल जाएगी आपकी हमारी। और तीसरा अदब जो आज आपके सामने मुझे जिक्र करना है वो ये कि सोने से पहले आदमी को चाहिए कि वुदू करे। सोने से पहले आदमी वुदू कर ले। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत बरा इब्न आज़िब रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इदा अतैत मफजअक फतवज्जा वुदूअक लिस्सलाह। जब तुम अपने बिस्तर की तरफ आओ तो वैसे ही वजू कर लो जैसे नमाज की तैयारी के लिए वजू करते हो। अब हमारे समाज में वजू करने वाला अदब जो है तकरीबन छूटा हुआ है, बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं कि यह अदब है। लेकिन इस अदब का फायदा कितना है आप अगर सोचेंगे तो बहुत सारा फायदा, बहुत सारे फायदे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी पाबंदी करते थे हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजवाज मुतहरात के साथ रात शब गुजारी करते, जो फितरी ताल्लुक है मियां बीवी का रिश्ता वो कायम करते, तो उसके बाद भी सोने से पहले वजू करके ही अल्लाह के नबी सोया करते थे। तो ये जो रात में वजू करने वाली बात है इसके बड़े फायदे, इसके बड़े फायदे हैं। और उन फायदों की फहरिस्त में तफसील में गए बिना मैं एक दो की तरफ इशारा कर देता हूं। दिन भर के आप थके हुए घर आते हैं, सोने से पहले जब आप वजू करके सोते हैं तो आपकी नींद बहुत अच्छी होती है। आदमी अगर फ्रेश होकर यानी अपने मुंह हाथ धुलकर सोता है उसके बजाय वजू करके आप सोएंगे तो आपकी नींद बहुत अच्छी होती है।
दूसरा फायदा यह है कि जाहिर बात है आप भाई बहन के साथ छोटे बच्चे उम्र में या बड़े होने के बाद मियां बीवी आपस में रहते हैं, तो जब आप मुंह धोकर वजू करके सोते हैं तो एक तरह से आप अपने साथी का ख्याल रख रहे हैं पाकी सफाई से। आप एक बात याद रखें, खूबसूरती सिर्फ चेहरे में नहीं है, खूबसूरती सिर्फ आदमी की शक्ल सूरत में नहीं, आधी से ज्यादा खूबसूरती असल पाकी सफाई में है। चेहरा बड़ा खूबसूरत हो लेकिन बदबूदार हो या जो है पारक ना हो तो आदमी ज्यादा दिन तक उसे पसंद नहीं करता। ये जो वजू करने की बात है लोग उससे बहुत ज्यादा अहमियत नहीं देते, लेकिन इसका सीधे फायदा मियां बीवी के बाहमी रिश्ते पर पड़ता है। और आज हमारे समाज में ये जो रिश्तों में खटास आती, मियां बीवी में दूरियां आती, ऐसे बहुत सारे असबाब हैं जिनको हम सबब नहीं समझते। एक आदमी जब वजू करके बीवी के साथ, बीवी शौहर के साथ रात में लेटते हैं तो वो जो पाकी सफाई की वजह से जो एक दूसरे के तई मोहब्बत का, नजदीकी का, कुर्बत का एहसास पैदा होता है, ये बहुत जरूरी है हमारी और आपकी जिंदगी में। आज रिश्तों को बिगाड़ने के सैकड़ों असबाब हैं तो बनाने के ऐसे इतने अच्छे आदाब हैं, हम क्यों ना इख्तियार करें। और अगर इसके फायदे को आप ये भी देखना चाहें तो कई मरतबा ऐसा होता है कि आदमी कुछ खाया हुआ है, कई मरतबा हमारे यहां तो देर खाने की आदत है लोगों को, 10 बजे 11 बजे खाते हैं, खाने के बाद आकर आदमी वैसे ही लेट जाए तो आपके मुंह में कोई चीज बाकी रह जाए या आपके हाथ में या खाने के बाद खाने की बू बाकी रह जाए और उसी बू के साथ सुबह में उठेंगे तो वो बू बदबू बन जाती है, वो बू जो है बदबू बन जाती है। आप अगर वजू करके जब सोएंगे तो क्या होगा, वो जो भी चीज आपके बदबू है या खाने की बू है ये सारी चीजों से पाक हो जाएंगे। एक अदब आपकी जिंदगी में कितना बड़ा खैर लाएगा आप सोचें, एक अदब है वो कितना बड़ा खैर आपकी जिंदगी में लाएगा आप खुद सोचें। मैं आज की गुफ्तगू को यहीं रोक लेता हूं। इरादा तो था कि रात और दिन यानी सोने जागने के सारे आदाब जिक्र करूं, लेकिन आपको पता है कि वक्त की पाबंदी है हमारे पास, तो मैं अपने दर्स को आज यहीं रोक लेता हूं। सोने और जागने के जो आदाब मजीद हैं वो आदाब इंशाल्लाह बकिया हम लोग कल मुकम्मल करेंगे। आज हमने 3 अदब सीखे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इन आदाब को सीख कर अपनी जिंदगी में अपनाने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।